आदाब नाजरीन, मैं मोहम्मद दस्तगीर, आप देख रहे हैं TSN न्यूज़ हैदराबाद। हिंदुस्तान भर में CAA, NRC और NPR के खिलाफ लोग सड़क पर निकलकर एहतजाज करते हुए नजर आ रहे हैं। वैसे ही तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी मोहतरमा उज़्मा शाकिर ने चिंतलमेट से डेयरी फार्म चौरस्ते तक NRC CAA बिल के खिलाफ रैली निकाली, जिसमें बीजेपी हुकूमत से फौरन बिल को वापस लेने का डिमांड किया। इस प्रोग्राम में रजिया बेगम, जबीन भी मौजूद थे। आइए देखते हैं इसी की ये रिपोर्ट। अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग सभी यहाँ पे जमा हुए